तोता मस्जिद में दाखिल हुआ और काबा को खूबसूरती से देखता है। तोता सोचकर, ये सबसे मुकद्दस जगह है, मुझे अपनी नमाज पूरी अकीदत के साथ अदा करनी चाहिए। तोता नमाजियों के साथ कतार में खड़ा है। इमाम नमाज शुरू करता है। अल्लाह अकबर। तोता अपने पैरों को थोड़ा सा फैलाता है और सबके साथ हम आहंगी में झुक जाता है, इबादत करने वाला एक सरगोशी करते हुए। क्या ये तोता नमाज पढ़ रहा है? नमाजी, वाकई ऐसा है। सुभान अल्लाह, जानवर भी अल्लाह के आगे सर तस्लीम खम कर रहे हैं। तोता नमाज खत्म करता है और अपने पर उठाकर दुआ करता है, ए अल्लाह, तमाम मखलूकात पर रहम फरमा और हमें सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमा। आमीन। आसपास के नमाजी इस मंजर को सुराहते हुए गर्मजोशी से मुस्कुरा रहे हैं।